क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी उंगलियां चटकती क्यों हैं? वेल, कुछ लोगों को लगता है कि ऐसा करने पर हड्डियां चटकती हैं, लेकिन ये सच नहीं है। देखिए, हमारे जोड़ों में एक लुब्रिकेंट यानी चिकनाई होती है, जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहा जाता है, जिसमें गैसेस कंटेन होती हैं। और जब आप अपनी उंगलियां फैलाते या मोड़ते हैं, तो आप जोड़ को अलग कर देते हैं, जिससे नकारात्मक दबाव बनता है। ये प्रेशर तेजी से गैस के छोटे छोटे बुलबुले बनाता है, जो आखिरकार फट जाते हैं या घुल जाते हैं। और ये प्रोसेस ही वो प्रोसेस है जो सिग्नेचर क्रैकिंग साउंड प्रोड्यूस करता है।